इस आदमी ने सड़क पर हाथी को देखा तो उसे लगा कि वो भूखा है, इसलिए उसे एक छोटा सा तरबूज दिया। हाथी ने तुरंत उसे एक ही बार में खा लिया और दूसरा मांगने लगा, लेकिन उसके बाद जब उसे तीसरा तरबूज दिया तो उसने उसे सूंड में पकड़ा पर खाया नहीं। आदमी ने उसे चौथा तरबूज दिया, हाथी ने उसे भी नहीं खाया और सब कुछ पकड़ के रखा। हैरान आदमी ने उसे एक और तरबूज दिया और हाथी ने उसे भी ले लिया, ऐसा दिखाते हुए कि वो ये सब कुछ एक बार में खा जाएगा, लेकिन लास्ट मोमेंट पे रुक गया। दरअसल हाथी ने अपने बच्चे को अभी तक खाना नहीं खिलाया था। अच्छा। वो अपने बच्चों के लिए